अभी कौन सी स्टेशन पे ट्रेन रुकी है और मैं अभी बाहर ही आया हूँ। मैं देखा थोड़ा बाहर का व्यू कैसा देखते हैं। और सब लोग तो भाई अभी भी सो रहे हैं। अपना तो बाहर ही सीधा सीन है। अभी अपन उठ गए, अभी सोएंगे नहीं, अभी सीधा ट्रेनिंग पूरी चलेगी और हम लोग रात की 10 बजे उतरेंगे। तो ऐसा कुछ सीन है पूरा। चेक कर रहे हैं भाई ट्रेन अपनी कितनी डिले, लेकिन दिखा रही है भाई सब जगह डिले, सब जगह। क्या बोलने का, कमानी कमानी 3 मिनट 17 मिनट 10 मिनट सब जगह डिले। और भाई मेरा उधर बैग रखा है, उधर से मेरे को सामान निकालने का। आंटी लोग को हटाता हूँ पट से, फिर लेती है अपना हुडी उड़ी सब कुछ, फिर उधर से हुडी लेके पहने। फिर ठंडी भाई बहुत ज्यादा है इधर, बहुत ज्यादा ठंडी है। एकदम ठंडी तो पड़नी इतनी ज्यादा ना, तो वही सब कुछ पहन के मैं तो रेडी हूँ। अपने लोग दोस्त लोग साइड भी उठ चुका है, साइड भी उठ चुके हैं सब लोग।